इंसानी छींक की रफ्तार कितनी होती है। दोस्तों, मज़ीद इसी तरह की दिलचस्प वीडियोस की अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करें। इस क्वेश्चन का आंसर 8 सेकंड कंप्लीट होने से पहले हमें कमेंट में बताएं। जवाब: इंसानी छींक की रफ्तार 100 मील फ़ी घंटा होती है।